अंकुश भाई 40,000 का बजट है और गेमिंग और एडिटिंग अच्छे से करनी है, तो क्या बेस्ट आप सजेस्ट करोगे? इसमें हम आपको दे सकते हैं RTX का 3050 ये 6GB वेरिएंट का ग्राफिक कार्ड। इसमें अपन ने CPU यूज किया है i5 का 12400F का प्रोसेसर विथ इसमें बोर्ड अपन ने पेयर किया है H610 का बोर्ड विथ 16GB रैम 512GB SSD, गेमिंग कैबिनेट 4 फैंस के साथ एंड इसमें अपन ने ग्राफिक कार्ड RTX 3050 6GB वेरिएंट एंड अपन इसमें 550 वाट 80+ ब्रॉन्ज का SMPS। ये टोटल पीसीबी की कॉस्टिंग जाती है 40,000 ऑल इंक्लूसिव जीएसटी के साथ।